बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आई एम आबदा रशीद, टीचर KGBV जून टंगडार। तो बच्चों हमारी क्लास कौन सी है? क्लास 6 है हमारी। सब्जेक्ट हमारा इंग्लिश है और टॉपिक क्या है हमारा आज बच्चों? ए टेल ऑफ टू बोर्ड्स, यानी आज हम स्टोरीज़ पढ़ेंगे। स्टोरीज़ का पहला चैप्टर पढ़ेंगे हम। तो चलो शुरू करते हैं। ए टेल ऑफ टू बोर्ड्स यानी कि दो परिंदों की कहानी। दो परिंदों की कहानी। टेल क्या हो गया बच्चों? कहानी। लेट्स बिगिन। ए मदर बर्ड एंड हर टू यंग वंस लिव्ड इन ए फॉरेस्ट, यानी कि एक परिंदा यानी कि माँ जो थी और उसके दो बच्चे जंगल में रहते थे। ये किन की कहानी है? बर्ड्स की कहानी है। यानी कि एक जो बर्ड था, जो उनकी मदर थी, उसके दो बच्चे, यंग वंस हो गया बच्चे, वो जंगल में रहते थे। द मदर वाज किल्ड इन स्टॉर्म एंड द यंग वन बोर्ड्स वेयर सेपरेटेड फ्राम ईच अदर, यानी कि जो उनकी मदर थी, जब एक आंधी आई, स्टॉर्म क्या हो गया बच्चों? आंधी आई, वो उस आंधी में मारी गई यानी कि मर गई। तो उसके जो बच्चे थे, यंग वंस जो बोर्ड्स थे, उसके छोटे बच्चे, वो एक दूसरे से अलग हो गए, यानी कि सेपरेटेड क्या हो गया? अलग हो गए एक दूसरे से। ईच फाउंड ए डिफरेंट होम, यानी कि वो अलग अलग घरों में जा घुसे। तो चलो शुरू करते हैं। There once lived a bird and her two newborn babies in a forest, यानी कि ये कहता है कि एक परिंदा और इसके नए दो बच्चे जिनका जन्म हुआ था, कहाँ रहते थे? एक जंगल में रहते थे। They had a nest in a tall, यानी कि उनका घोंसला एक ऊंची छायादार दरख्त पर था, यानी कि ऊंचे दरख्त पर था। शेडी ट्री हो गया, छायादार। एंड देयर द मदर्स बोट टुक केयर ऑफ हर लिटिल वंस डे एंड नाइट, यानी कि ऊंचे दरख्त पर था, छायादार दरख्त पर था, सायादार। तो उनकी जो माँ थी वो उनकी देखभाल करती थी, यानी कि दिन और रात अपने बच्चों की देखभाल करती थी। तो चलो शुरू करते हैं आप कहानी। वन डे देयर वाज ए बिग स्टॉर्म, यानी कि एक दफ़ा का जिक्र है कि एक बड़ी आंधी आई, यानी कि एक बहुत बड़ा तूफ़ान आया। देयर वाज थंडर लाइटनिंग एंड रेन, यानी कि तो क्या हो गया? बड़े ज़ोर का तूफ़ान आया, यानी कि थंडरिंग क्या हो गया बच्चों? यानी कि जब क्या होता है? लाइटनिंग, जब लाइट आती है आसमान से। थंडरिंग जब गरजता है आसमान, यानी कि जब बादल गरजते हैं और बारिश आ गई। द विंड बिलो डाउन मैनी ट्रीज, यानी कि जब आंधी आई उसने बहुत सारे दरख्त उसकी वजह से क्या हो गया? नीचे गिर गए। जब आंधी आई तो बहुत सारे दरख्त उसने गिरा दिए। द टाल ट्री इन विच द बोर्ड्स लिव्ड आल्सो केम डाउन, यानी कि जो वो लंबा दरख्त था उस पर जो वो बोर्ड रहते थे वो भी नीचे गिर गया, यानी कि वो भी नीचे आ गिरा। ए बिग हैवी ब्रांच हिट द नेस्ट एंड किल्ड द बोर्ड, यानी कि उसकी जो यानी कि ए बिग हैवी ब्रांच, यानी कि बहुत बड़ी जो उसकी शाख थी, ब्रांच थी, हिट द नेस्ट एंड किल द बोर्ड, यानी कि उससे वो जो उनका नेस्ट जो था वो तबाह हो गया और परिंदा मारा गया। यानी कि कौन सा परिंदा मारा गया? उन बच्चों की माँ, यानी वो मारेगी। फॉर्चुनेटली फॉर द बेबी केम डाउन नियर ए क्यू, fortunately the baby birds, the strong wind blew them away to the other side of the forest, यानी कि जब वो तूफ़ान आ गया बच्चों, तो वो जब वो परिंदा मारा गया तो नन्हे परिंदों को जो वो हवा थी वो उड़ाकर दूसरे जंगल की तरफ लेगी, यानी कि दूसरे जंगल की तरफ लेगी वो हवा उड़ाकर। वन ऑफ देम केम डाउन नियर ए क्यू वेयर ए गैंग ऑफ रॉबर्स लिवर्ड, यानी कि एक जो परिंदा था वो कहाँ जा गिरा? एक गार के नज़दीक आया, जहाँ पर यानी कि क्या था? वो रॉबर्स हो गया, जहाँ पर वो चोर डाकू रहते थे उस गार में। द अदर लैंडेड आउटसाइड ए ऋषिज आश्रम ए लिटल डिस्टेंस अवे, यानी कि जो दूसरा परिंदा था, एक तो गार में आ गिरा जहाँ डाकू रहते थे, दूसरा परिंदा कुछ ही दूर एक ऋषि के आश्रम के पास आकर गिर गया, यानी कि एक साधु के आश्रम के पास आकर गिर गया। तो आज हम यहाँ तक पढ़ेंगे बच्चों। तो ये अपना सबक
सुनना और फिर दोबारा इसको रिवीजन भी करना बाकी। थैंक्स।